So good evening to everyone. We'll start international distribution channel today. International distribution channel is a topic in international marketing, or whenever we talk about international marketing, international distribution is one of the most important thing jo aapko hamesha dhyan mein rakhna hai, because it starts with distribution only. International marketing starts with distribution only. You need to go from your country to another country. Whenever you're going from one country to another, then only international marketing or international business will start. And from the process of going from one country to another country, domestic to international, that is the process is international distribution channel basically. So we'll start with few definitions first, and then we'll go in details. Distribution channel, what do you mean by distribution channel? Distribution channel is a link between the producer and the consumer. It is always a link between the producer and customer. How your product reaches from the producer to the consumer. How a manufacturer, what path a manufacturer takes to make his product available to the customer. It is a path traced in the direct and indirect transfer of title to a product as it moves from producer to the ultimate consumer, or industrial distribution channel. एक डिस्ट्रीब्यूशन चैनल बेसिकली क्या होता है कि जो आपका प्रोडक्ट है वो अपने प्रोड्यूसर से लेकर के अपने अल्टीमेट कंज्यूमर तक या फिर इंडस्ट्रियल डिस्ट्रीब्यूशन चैनल के स्टार्टिंग पॉइंट तक जो पहुंचता है, ये जो पूरा प्रोसेस है, उस पूरे प्रोसेस के बीच में मेड बी द ट्रांसफर ऑफ द टाइटल ऑफ द प्रोडक्ट और मेड बी द फिजिकल मूवमेंट ऑफ द प्रोडक्ट, दोनों प्रोसेस को हम एक साथ क्लब करके इंटरनेशनल डिस्ट्रीब्यूशन में स्टडी करते हैं. International distribution channel or any distribution channel are the set of firms and individual that take title or assist in transferring title of a product or goods or service as it moves from producer to the consumer. While say I'll give an example, jaise maan lijiye ek aadmi hai apne khet mein, apne farm mein, wo samajh lijiye ki aloo ugata hai, aloo, he has a एग्रीकल्चर, वो एग्रीकल्चर करते हैं और उसके बाद उसके वो आलू वहां से उगाते हैं. तो वो क्या कर सकता है, बंदा खुद से जाकर के आलू जाके बेच सकता है, या फिर वो किसी और बंदे को दे सकता है, उसको बेचता है, फिर जिसने खरीदा वो फिर उसे मार्केट में लेकर के बेचने आ सकता है. तो जब बंदा खुद से जाकर लेकर वहां पे सिर्फ ट्रांसफर ऑफ टाइटल हो रहा है एक प्लेस टू अनदर, लेकिन जहां बीच में एक इंटरमीडियरी इन्वॉल्व हो रहा है, तो फिर वहां पे जो प्रोड्यूसर है उसके बाद एक जगह टाइटल फिर और जाता है, और फिर टाइटल फिर नेक्स्ट अगेन अल्टीमेट कंज्यूमर के पास जाता है. टाइटल ट्रांसफर होने का मतलब क्या है कि उस प्रोडक्ट का ओनरशिप, जब जब वो मूवमेंट होती है तब तब उसकी ओनरशिप चेंज होती है. तो वो सारे फर्म्स, वो सारे इंडिविजुअल्स, हुएवर टेक द टाइटल और असिस्ट इन ट्रांसफरिंग द टाइटल ऑफ द प्रोडक्ट, दे आर पार्ट ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन चैनल. When we talk about intermediaries, वो firm और individual जो हमने पहले discuss करा, वो कौन-कौन हो सकते हैं? तो उसकी दो category हो सकती है. These can be the merchants who take the title of the goods, or it can be the agent who do not take title of the good but assist in transferring of the title. For example, the merchant who take the title of the good, आप उसको wholesaler retailer कह सकते हैं, जो जिसने produce करा उसके बाद उसको wholesaler buy करके अपने पास रखता है, फिर तो उस वक्त उसके पास जब तक वो प्रोडक्ट बिका नहीं तब तक उसके पास होलसेलर के पास उस प्रोडक्ट का टाइटल है. जब होलसेलर ने उसे रिटेलर को दे दिया तो रिटेलर के पास उस प्रोडक्ट का टाइटल है, एंड फाइनली जब वो कंज्यूमर उसको बाय करता है तो कंज्यूमर के पास उसका टाइटल है. लेकिन जब तक वो प्रोडक्ट फाइनली अपने अल्टीमेट कंज्यूमर तक नहीं गया, तो होलसेलर और रिटेलर आर एक्टिंग एज अ मर्चेंट हु आर टेकिंग द टाइटल ऑफ द गुड. इसके बाद वैसे लोग भी जो टाइटल नहीं लेते लेकिन आपको प्रोडक्ट को ट्रांसफर करते हैं वन प्लेस टू अनदर, दे आर बेसिकली द एजेंट हु हेल्प इन, हु असिस्ट इन ट्रांसफरिंग द टाइटल. जैसे कि आपका वेयर हाउस हो गया, आपका ट्रांसपोर्टेशन हो गया, वो सारी चीजें जो ये टाइटल को ट्रांसफर करने में हेल्प करती हैं, मतलब वो असिस्ट करती हैं पूरे रास्ते में कि जब भी आपका प्रोडक्ट एक जगह मूव कर रहा है. तो इंटरनेशनल मार्केटिंग चैनल में जब हम बात करते हैं इंटरनेशनल मार्केटिंग चैनल के लिए, तो चैनल्स सिर्फ डोमेस्टिक नहीं होते. वहां पे जो चैनल डोमेस्टिकली प्रेजेंट है हम उसको भी काउंट करते हैं, और जब हम अपने क्रॉस बॉर्डर, अपने बॉर्डर से क्रॉस कर जाते हैं, उसके बाद जो इंटरनेशनल चैनल है वहां पे भी जो इंटरनेशनल कंट्री या फिर जो कंट्री जिसको हम टारगेट कर रहे हैं अपने प्रोडक्ट को सेल करने के लिए, वहां के भी चैनल्स को ध्यान रखना पड़ता है. तो इंटरनेशनल मार्केटिंग में हम सिर्फ डोमेस्टिक चैनल्स के बारे में नहीं पढ़ते, हम इंटरनेशनल चैनल्स या फॉरेन कंट्री या फॉरेन मार्केट या ओवरसीज मार्केट, जहां पे भी हम अपने प्रोडक्ट को सेल करेंगे, दोनों मार्केट को एक साथ
स्टडी करेंगे. दिस इज बेसिकली, इसको आप कह सकती हैं कि एक चार्ट है कैसे इंटरनेशनल मार्केट में मूवमेंट होता है. तो सबसे पहले होता है प्रोड्यूसर. प्रोड्यूसर क्या करता है, वो ही कैन हायर अ मर्चेंट, ही कैन हायर एन एजेंट, जिसके थ्रू वो इंटरनेशनल मार्केट्स में जाता है. इंटरनेशनल मार्केट्स में जब वो जाता है तो वहां पे वो डायरेक्टली द पर्सन कैन गो टू एन इम्पोर्टर, इम्पोर्टर विल गो टू अ रिटेलर, एंड फाइनली द रिटेलर विल सेल इट टू द फाइनल कंज्यूमर, और द एजेंट कैन गो टू एन ओवरसीज एजेंट, एंड देन ओवरसीज एजेंट विल गो टू अ रिटेलर, और रिटेलर विल फाइनली सेल टू द फाइनल कंज्यूमर, और द एजेंट कैन गो टू द होलसेल ओवर देयर, एंड होलसेलर विल सेल इट टू द कंज्यूमर. लाइक होलसेलर एंड रिटेलर आर द मर्चेंट्स ओवर देयर. Importer, wholesaler, retailer are the merchant who are having the ownership or title of the product, while the line in between, the transfer from one place to another, there is no title ownership, but the thing, but the product is moving from one point to another, from producer to consumer, and this channel, this complete channel is called distribution channel. This part is of the home market and this part is of the foreign market. So international channel consists of, whenever we talk about international channel system, we talk about exports only, because imports, jo country import kar rahi hai, jo bhi country hamare yahan pe ya fir jo bhi domestic market mein bech rahi hai, import is another issue. Jab bhi hum international channel systems ke bare mein baat karenge, to we talk about export, because as a manufacturer, I will be exporting things to other country, then only it will be an international business for me. If I'm importing something and then selling it to the market, we are not acting as an international channel system over there. Wahan pe international distribution ka kaam nahi hota. So we only talk about exports in that case. And export mein there can be direct exporting or it can be indirect exporting. Direct. So indirect exporting, Archana mute kar lijiye. In indirect exporting, manufacturer utilizes various types of independent market middlemen, वैसे लोग जो दूसरी कंट्री में रहते हैं, दूसरी कंट्री में रह करके, या फिर ऐसे लोग जो बेसिकली सेलिंग जॉब में, जो ट्रांसफर ऑफ गुड्स फ्रॉम डोमेस्टिक मार्केट टू इंटरनेशनल मार्केट, जो स्पेशलाइज्ड है उन लोगों में, हम उन्हीं लोगों का हेल्प लेते हैं और उनका हेल्प ले करके अपने प्रोडक्ट को ट्रांसफर करते हैं वन प्लेस टू अनदर, डोमेस्टिक मार्केट टू ओवरसीज मार्केट. यहाँ पे हमारा एज अ मैन्युफैक्चरर क्या काम होता है कि वी ओनली मेक द प्रोडक्ट, वी ओनली प्रोड्यूस द प्रोडक्ट, वी डू कस्टमाइजेशन बेस्ड ऑन द डिमांड ऑफ द फॉरेन मार्केट. लेकिन जो सेलिंग का जॉब होता है, वी फॉर सेलिंग जॉब वी हायर सम मिडलमैन, वी हायर सम इंटरमीडियरी, जो कि हमको हेल्प करते हैं इसको, हमारे प्रोडक्ट को ओवरसीज सेल आउट करने के लिए. तो व्हेनेवर वी टॉक अबाउट इनडायरेक्ट एक्सपोर्टिंग, तो वहां पे हम डोमेस्टिक ओवरसीज डीज को हेल्प का हेल्प लेंगे. वहां पे ये सारे आप देख सकते हैं कि दीज आर द टाइप्स ऑफ एजेंट्स और इंटरमीडियरी जो हमको हेल्प करेंगे पूरा अपना इनडायरेक्ट एक्सपोर्टिंग में. तो विल लुक आफ्टर ईच पॉइंट्स वन बाय वन. फर्स्ट इज आर मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्ट एजेंट. एज द वर्ड सजेस्ट, मैन्युफैक्चरर्स एक्सपोर्ट एजेंट, मतलब हमारे तरफ से जो बंदा हमारे लिए काम कर रहा है, दोज एजेंट हु वर्क ऑन कमीशन बेसिस, focusing more on sale and handling of goods, including documentation, shipping, and every task involved in exporting process. But यहाँ पे क्या होता है, जो manufacturer export agent होता है वो क्या करता है कि हमारे, वो हमारे लिए काम करता है on commission basis, और हमारे लिए पूरा handling करता है goods का, हमारे लिए पूरा documentation करता है, हमारे लिए पूरा shipping का process का ध्यान रखता है. लेकिन उसका क्या होता है कि एक्सपर्टीज उतना ज्यादा नहीं होने के कारण वो हो सकता है कि पूरा ईच एंड एवरी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड वो कवर नहीं कर सकता. ही मे बी स्पेशलाइज्ड इन वन पर्टिकुलर कंट्री, वहां के बारे में उसको अच्छे से मालूम है, वो हमारे लिए, वो उस ओवरसीज मार्केट में हमारे लिए जाकर के काम करता है, बट ही एक्ट्स एज एन आर ओन एजेंट, मैन्युफैक्चरर के एजेंट की तरह काम करता है. व्हाइल ऑपोजिट टू दिस इज परचेज एजेंट. परचेज एजेंट फॉरेन कंट्री का रिप्रेजेंटेटिव होता है. ठीक है, जैसे हम इंडिया, और मान लीजिए कि आई एम एक्सपोर्टिंग समथिंग टू यूएस, तो वो यूएस परचेज एजेंट का जो काम है, वो जो परचेज एजेंट होगा वो यूएस फर्म की तरह से रिप्रेजेंटेटिव है, एंड ही विल लाइक ही विल फाइंड सप्लायर्स, जो अगर मान लीजिए उनको इंडिया से कुछ चाहिए, से सपोज हमारे से स्पाइसेस बहुत पॉपुलर है, हमारे यहाँ पे माइका बहुत पॉपुलर है, माइका हम सब जगह देते हैं, हमारे यहाँ के स्पाइसेस सब जगह जाते हैं, हमारे यहाँ का हैंडवर्क काफी ज्यादा पॉपुलर है,
तो मान लीजिए सम पर्सन इज ट्राइंग टू फाइंड समवन इन पंजाब जो फुलकारी के लहंगे या फुलकारी का वर्क यहाँ से भेजता, तो फुलकारी के लिए जो हमारा जो जगह है वो है पंजाब, तो समवन फ्रॉम यूएस, अ रिप्रेजेंटेटिव फ्रॉम यूएस विल कम डाउन टू इंडिया एंड फाइंड दोज क्राफ्ट्समैन जो कि बेस्ड है आपके पंजाब एरियाज में, और जहां पे वो जाकर के निगोशिएट करता है ये पूरा निगोशिएशन, ये ओवरसीज मार्केट से वो कस्टमर को फाइंड करना, वहां से बेस्ट पॉसिबल टर्म ऑफ सेल को आइडेंटिफाई करना, ये सब काम परचेज एजेंट का होता है। और ये बेसिकली जो यूएस की फर्म है उसके लिए काम कर रही है, मतलब जो फॉरेन मार्केट है उसके लिए काम कर रहे हैं। आई एम लाइक हम जो अभी एग्जाम्पल हम लोग दे रहे हैं, वी आर टॉकिंग अबाउट समवन डूइंग बिजनेस फ्रॉम इंडिया एंड एक्सपोर्टिंग थिंग्स टू यूएस। विल टेक टू कंट्री एज एन एग्जाम्पल, जो मैन्युफैक्चरर है वो इंडियन है, जो एक्सपोर्टर है मतलब जो परचेज करने वाला है या जो परचेजिंग कंपनी है या कंट्री है वो यूएस है, तो इन दोनों के बीच में कैसे होंगी चीजें। तो जो परचेज वो यूएस की तरफ से रिप्रेजेंटेटिव वो इंडिया में बेस्ट पॉसिबल सप्लायर को फाइंड करता है, उसके साथ डील करता है, और उसके लिए डील करने के बाद उसको उस चीज का कमीशन पे करते हैं, तो उसको हम कमीशन एजेंट भी कहते हैं या बाइंग एजेंट भी कहते हैं या परचेज एजेंट कहते हैं। उसके बाद होता है मर्चेंट, एक्सपोर्ट मर्चेंट, जैसा कि नाम है मर्चेंट, एक्सपोर्ट मर्चेंट क्या करते हैं, बाय करते हैं मैन्युफैक्चरर का प्रोडक्ट। वो मतलब इंडिया में मान लीजिए कोई फुलकारी के लहंगे बनाता है या फुलकारी का दुपट्टा बनाता है, तो डायरेक्टली क्या करेगा, एक्सपोर्ट मर्चेंट वो उस मैन्युफैक्चरर से सामान खरीदेगा और फिर उसको अपने अपने एंड से जाके यूएस में बेचेगा। ठीक है, वो एजेंट की तरह काम नहीं करता, वो एक मर्चेंट की तरह काम करता है, वो उसकी ओनरशिप उसका टाइटल वो ओन करता है और फिर उसको जा करके दूसरे कंट्री में या जहां पे भी उसको उसको सेल करना है वहां पे जाके सेल करता है। बिसाइड प्रोडक्शन एंड कस्टमाइजेशन ऑल इंटरनेशनल मार्केटिंग टास्क आर हैंडल्ड बाय एक्सपोर्ट मर्चेंट, मतलब उसको जो सामान चाहिए जैसे हिसाब से बनवाना है वो मैन्युफैक्चरर को बोलता है कि हाँ मुझे इस कलर का इस डिजाइन का आप बना के दें, बनाने वाला बंदा यहाँ पे बैठ करके उसको बनाता है, एक्सपोर्ट एजेंट उसको बाय करेगा और बाय करके फिर उसको बेचेगा, मतलब वो बीच की ओनरशिप है, डोमेस्टिक कंट्री में बीच में जो ओनरशिप रहेगी वो एक्सपोर्ट मर्चेंट के पास रहेगी। अगेन देयर इज अनदर टाइप, वो मर्चेंट नहीं है, अब है एक्सपोर्ट ब्रोकर। एक्सपोर्ट ब्रोकर क्या करता है, ब्रोकर है तो ऑब्वियसली वो टाइटल कभी भी ओन नहीं करेगा, वो हमेशा क्या करता है बायर और सेलर को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पे लाता है, ये हमेशा ब्रोकर का यही काम होता है। तो एक्सपोर्ट ब्रोकर भी यही करते हैं, क्या करते हैं, दे ब्रिंग बायर एंड सेलर टुगेदर एट वन प्लेटफॉर्म और जो बेस्ट पॉसिबल सेलर के लिए निगोशिएट कर सकते हैं वो निगोशिएट करते हैं, बेस्ट पॉसिबल डील, बेस्ट पॉसिबल कोटेशन एंड टर्म ऑफ सेल डिसाइड करते हैं, और उसके बाद उसकी कोई भी फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी वो ओन नहीं करते, लेकिन वो ना ही पोजेशन लेंगे, ना ही टाइटल लेंगे, ना ही किसी तरह की फाइनेंशियल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे, बिकॉज दे आर ओनली ब्रोकर। ठीक है, वो ब्रोकर्स हैं, उनको टाइटल नहीं लेना कहीं पे भी, वो फाइनेंशियल मैटर्स में आपको असिस्ट करेंगे, दे विल हेल्प यू और दे विल हेल्प यू इन अरेंजमेंट ऑफ क्रेडिट, दे कैन हेल्प यू इन अंडरस्टैंडिंग द फॉरेन मार्केट, बट दे विल नेवर टेक द ओनरशिप। लेकिन एक्सपोर्ट मर्चेंट क्या करते हैं, दे ओन द प्रोडक्ट एंड देन दे फाइनली सेल द प्रोडक्ट। तो देयर इज अ डिफरेंस बिटवीन एक्सपोर्ट मर्चेंट एंड एक्सपोर्ट ब्रोकर्स। नेक्स्ट इज कंट्री कंट्रोल बाइंग एजेंट। कंट्री कंट्रोल बाइंग एजेंट होता है कि बहुत सारी गवर्नमेंट एजेंसीज होती हैं, क्वासी गवर्नमेंट एजेंसीज होती हैं, वो क्या करते हैं कि वो जो उनको अगर कोई सप्लाई चाहिए तो पर्टिकुलरली उस कंट्री के वहां उस कंट्री में जाकर के वो सप्लायर्स को फाइंड करते हैं और वो उसको बल्क में खरीदते हैं, एक तरह का परचेज एजेंट है वो, लेकिन वो गवर्नमेंट वो फॉरेन कंट्रोल या फॉरेन गवर्नमेंट का कंट्रोल परचेज एजेंट है। मतलब मान लीजिए यूएस को इंडिया से कुछ खरीदना है जो कि इंडिया में बहुत ज्यादा है, यूएस के लिए लोग यहाँ पे आकर के मान लीजिए उनको स्पाइसेस खरीदने हैं, मान लो उनको इलायची खरीदना है, तो दे विल फाइंड दे विल हैव एन गवर्नमेंट कंट्रोल एजेंट परचेजिंग एजेंट जो यहाँ पे आकर के केरला और साउथ जहां पर भी इलायची की प्रोडक्शन हो रही है लोगों से बात करके वहां पे बल्क में सारी चीजों को खरीदेगा और निगोशिएटेड टर्म्स और एक फ्रीक्वेंट बायर की तरह काम करता है, लेकिन वो गवर्नमेंट की तरह काम करता है, गवर्नमेंट की एजेंसी की तरह से काम करता है, वो प्राइवेट एजेंट नहीं होता, गवर्नमेंट कंट्रोल्ड है। उसके बाद नेक्स्ट इज एक्सपोर्ट मैनेजमेंट कंपनीज। एक्सपोर्ट मैनेजमेंट कंपनीज क्या करती है कि वो इंटायर एक्टिविटी दे वर्क एज अ कॉन्ट्रैक्टर। ईएमसी क्या करती है कि वो पूरा सर्विसेज जो भी मैन्युफैक्चरिंग से लेके प्रोडक्शन प्रमोशन जितना भी अरेंजमेंट रिक्वायर्ड है
फ्रॉम प्रोड्यूसर टू अल्टीमेट कंज्यूमर, ये पूरे रास्ते को कवर करने के लिए, ये पूरा डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को कवर करने के लिए जितनी भी चीजों की जरूरत हो सकती है, जितना भी असिस्टेंस रिक्वायर्ड है, जितनी भी नॉलेज की जरूरत है, जितनी भी सर्विसेज की जरूरत है, ये एक्सपोर्ट मैनेजमेंट कंपनीज विल हेल्प यू. लाइक स्टार्टिंग फ्रॉम से यू वॉन्ट अ लाइसेंस, यू वॉन्ट अ LC फ्रॉम योर बैंक, यू वॉन्ट documentation, complete documentation, they can help you in finding buyers. Everything related to an export will be handled by an export management company. And the last and very important is piggybacking. पिगीबैकिंग में क्या होता है? पिगीबैकिंग एक, जैसे मान लीजिए कि एक सप्लायर है या मैन्युफैक्चरर है, उसको बहुत अच्छा या बहुत सफिशिएंट कोई एक्सपोर्ट एजेंट या ब्रोकर नहीं मिल रहा है, वो ऐसा कर सकती है कि ऐसा अरेंजमेंट कर सकती है कि ऐसा ही काउंटर पार्ट दूसरे कंट्री में जाकर के फाइंड करे जो उसके सेम कस्टमर सेगमेंट में काम करता, जो सेम कस्टमर सेगमेंट में काम करता है, और उनके साथ मिल करके वो अपने प्रोडक्ट को लॉन्च कर दे. जैसे मान लीजिए इफ ए कंपनी इज डूइंग लाइक सेलिंग कोई, जैसे मान लीजिए यूएस की कोई कंपनी है, यूएस की कंपनी है, वो बहुत सारे ऑयल्स में डील करती है, ऑयल्स का बिजनेस करती है, पैकेजिंग, या फिर से सपोज कि वो कुछ मेकअप का सामान बनाती है, मेकअप का सामान बनाने वाली कंपनी है, या फिर कोई ऑयल बनाने वाली कंपनी है, कि कोई कंपनी है, वो मान लो यूएस में जाकर के दे आर नॉट फाइंडिंग एनी एक्सपोर्ट मर्चेंट और समथिंग लाइक दिस, तो वो क्या कर सकती है, दे कैन हैव अ टाई अप विद देम एनी यूएस कंपनी, एंड दे कैन, व्हाट दे कैन डू, दे कैन, जैसे मान लीजिए कि उनको अपना नारियल का तेल साथ में सप्लाई करना है, तो नारियल का तेल का रेंज यूएस कंपनी अपने एक प्रोडक्ट की तरह उसको लॉन्च कर सकती है पीके बैकिंग में. और लेकिन इसमें क्या होता है कि जो नाम रहेगा वो मैन्युफैक्चरर का ही नाम रहेगा. जैसे मान लो मेरिको इज अ इंडियन कंपनी, मेरिको क्या करती है, मान लो यूएस की कोई कंपनी के साथ दे हैव अ टाई अप, पिगीबैकिंग टाई अप, व्हाट दे विल डू कि यूएस की जो कंपनी है वो अपना पूरा रेंज निकालेगी, साथ साथ में वो डिस्ट्रीब्यूशन जो मेरिको का जो नारियल तेल, पैराशूट नारियल तेल है, उसको भी साथ साथ में बेचेगी. या पतंजलि का नारियल तेल है, उसके साथ मान लीजिए पतंजलि, बाबा रामदेव ने उनके साथ टाई अप कर लिया, एंड दे विल स्टार्ट सेलिंग देयर घी विद द सेम प्रोडक्ट लाइन. तो वहां पे क्या होगा कि बाबा रामदेव का जो ब्रांड नेम है इट विल बी रिटेन्ड, जो प्राइसिंग उनकी है इट विल बी रिटेन्ड, द प्रमोशन, पोजीशनिंग, सब कुछ बाबा रामदेव के नाम से होगा. लेकिन वो क्या करेंगे, जो उनका डिस्ट्रीब्यूशन चैनल, जो यूएस की कंपनी जिसके साथ उन्होंने टाई अप करा, उनका डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को इस्तेमाल करते हैं, और वो एक तरह से कह सकते हैं कि वो एक रेंटेड सेल्स फोर्स की तरह काम करता है, जो बाबा रामदेव के प्रोडक्ट को भी वहां पे प्रमोट कर रहा है. तो इससे फायदा क्या होने वाला है, जो यूएस की कंपनी है उसको एक ये मिल जाता है, एक नया प्रोडक्ट लाइन मिल जाता है, और जो इंडियन कंपनी है बाबा रामदेव हो गए, उनके लिए होगा क्या कि वहां पे उन्होंने बिना कुछ खास मेहनत करे उन्होंने उनके डिस्ट्रीब्यूशन चैनल को यूज करके अपने प्रोडक्ट को पूरा डिस्ट्रीब्यूट करा दिया वहां पे. तो ये क्यों होगा, बिकॉज ये होगा तभी जब मैन्युफैक्चरर, जो लोकल डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर है एंड द फॉरेन ओवरसीज पार्टनर है, दोनों के बीच में बहुत अच्छा, बहुत म्यूचुअल कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है. इट कैन बी अ मल्टी लेयर कॉन्ट्रैक्ट which can provide continuity to both the businesses. So these are domestic channels. Next we'll move to direct exporting. Direct exporting, as the name suggests, direct exporting mein agar maan lijiye manufacturer ko kafi zyada experience hai, uska sales volume is very high, usko wo uska jo pura focus hai wo pura overseas market ke upar hai, agar uska pura focus, uska pura volume itna hai ki wo international market ko acche se handle kar sakta hai, international marketing activities ko acche se handle kar sakta hai, then the person will go, the company, the manufacturer will move to direct exporting. Direct exporting mein kya hota hai ki there it gives a very high degree of control over all the marketing activities, all the marketing operation activities whichever are there in the international market, all will be taken care by the manufacturer only or the producer himself. So he will have a greater degree of control over the business, and at the same time he will save on commissions. Jo dikha hoga apne pehle jo bahut sare agents humne istemal kare, to wo agents ka commission bahut high jata hai, to us commission ko bahut had tak slash karta hai, bahut had tak cut down karke, if the person is going to direct exporting they can have multiple buyers with higher degree of control, higher degree of expertise, लेकिन साथ साथ अपने commissions को काफी कम कर देते हैं. तो इनसे काफी ज्यादा वहां पे वो बहुत पैसा बचा सकते हैं, commission का जो पैसा है उसको बचा सकते हैं, लेकिन ये तभी बचेगा जब आपको बहुत अच्छे से knowledge हो, आप foreign market को बहुत समझते हैं, then only direct exporting is advisable.
तो डायरेक्ट मार्केट, डायरेक्ट जब आप एक्सपोर्टिंग करते हैं तो आप सीधा फॉरेन इंटरमीडियरीज के साथ डील करने लगते हैं. तो वहां पे व्हाट आर द वेज जिसके थ्रू आप कर सकते हैं, तो यू कैन हैव अ फॉरेन सेल्स रिप्रेजेंटेटिव और देयर. फॉरेन सेल्स रिप्रेजेंटेटिव क्या करेंगे कि जो वहां पे, जैसे मान लीजिए आपने यूएस में अपना एक जो, दीज आर फॉरेन मैन्युफैक्चरर हु हैंडल रिलेटेड प्रोडक्ट लाइन ऑन कमीशन बेसिस, हमने वहां पे किसी बंदे को पकड़ा जो हमारे प्रोडक्ट लाइन को भी साथ में इंड्यूस कराए और साथ में उसको सेल करे, तो इसमें क्या होता है कि बहुत ज्यादा पुश मार्केटिंग की जरूरत पड़ेगी बिकॉज दे हैव देयर ओन प्रोडक्ट लाइन टू पुश. तो वहां पे वो आपके प्रोडक्ट को भी साथ साथ पुश करे. उसके लिए क्या करना पड़ेगा कि बहुत बहुत एग्रेसिव मार्केटिंग आपको करनी पड़ेगी जब आप डायरेक्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं एंड यू आर यूजिंग अ फॉरेन सेल्स रिप्रेजेंटेटिव फॉर दैट. तो बहुत एग्रेसिव मार्केटिंग होगी, विजिबिलिटी आपकी बहुत हाई होनी चाहिए, तभी जाकर के आपका प्रोडक्ट सेल आउट होगा. बिकॉज वहां का जो लोकल रिप्रेजेंटेटिव, जो आपने फॉरेन सेल्स रिप्रेजेंटेटिव रखा है, दे विल फोकस ऑन देयर ओन प्रोडक्ट एवरी टाइम. एवरी वन विल फोकस ऑन देयर ओन प्रोडक्ट. सो यू फॉर हैविंग योर प्रोडक्ट सेल आउट ओवर देयर, आपको मार्केटिंग स्ट्रेटजीज बहुत स्ट्रांग रखने की जरूरत है. तो फॉरेन सेल्स रिप्रेजेंटेटिव इज वन ऑफ द वे. अनदर वे इज यू फाइंड एन इम्पोर्टर ओवर देयर. तो रहेगा वो डायरेक्टली क्या करेगा, आपके सारे प्रोडक्ट को खरीद लेता है और खरीद करके फिर इंडिपेंडेंटली वो अपने नाम पे उसको बेच सकता है. ठीक है, द इंपोर्टर आइडेंटिफाइज द मार्केट रिक्वायरमेंट एंड परचेज द गुड इन द ओन नेम एंड एक्ट इंडिपेंडेंटली एज अ मैन्युफैक्चरर ऑफ दैट प्रोडक्ट. लाइक हमने पूरा इंपोर्ट कर लिया, उसके बाद उसको अपने ब्रांड नेम के साथ, अपने स्ट्रेटजीज के साथ, अपनी प्रमोशन पॉलिसीज के साथ हम उसको फॉरेन मार्केट में फिर सेल करते हैं. So this is the role of importer. So you can directly hire an importer. You can have a import partnership. You can have a, you can find an importer for your product in a foreign market, and then your product, then your work will be done. Next is state-owned trading companies. State-owned trading companies are again government department or government-owned companies who buy large quantity of certain goods frequently on long-term basis for mass consumption. दूसरे कंट्रीज में जाकर के परचेज एजेंट की तरह, जैसे आपको पहले ही बताया था, वहां के जो परचेज एजेंट है आप उनके साथ डायरेक्टली टाइप कर सकते हैं एंड डायरेक्टली दे विल बाय योर प्रोडक्ट ऑन मास कंजम्पशन, फॉर मास कंजम्पशन बेसिकली. एंड द लास्ट इज ओवरसीज फॉरेन मार्केट, फॉरेन एजेंट्स. ओवरसीज एजेंट क्या करते हैं, वो समझ लीजिए कि आपने अपना ही एक ऑफिस सेटअप वहां पे लगा रखा है जहां पे जो आपके पूरी सेलिंग और मार्केटिंग एक्टिविटी के ऊपर ध्यान देते हैं. आपको जो काम यहाँ से आपका रिप्रेजेंटेटिव जाके करता, वो ओवरसीज फॉरेन एजेंट वही काम सारा कुछ आपके लिए वो बैठा बैठा वहां पे कर रहा है. ठीक है, ये एजेंट अपने नाम पे ट्रेड नहीं करते, लेकिन वो क्या करते हैं, आपके लिए ऑर्डर सिक्योर करते हैं और उसके लिए वो कमीशन. तो डायरेक्टली यू कैन हैव अ फॉरेन एजेंट इन अ फॉरेन मार्केट हु कैन सॉल्व योर प्रॉब्लम ऑफ इंटरनेशनल डिस्ट्रीब्यूशन. सो व्हाट आर द थिंग्स जिसके बाद आप चूज करेंगे कि आपको डायरेक्ट एक्सपोर्टिंग में जाना चाहिए या इनडायरेक्ट एक्सपोर्टिंग में जाना चाहिए. तो देर आर फैक्टर्स जो इम्पैक्ट करते हैं इस डिसीजन को. तो सबसे पहला फैक्टर होता है कि मार्केट. मार्केट कैसा है, तो मार्केट के हिसाब से सबसे पहले आप इनडायरेक्ट मार्केटिंग में तब जाइएगा जब मार्केट बहुत डिस्पर्स्ड है, मतलब अलग अलग आपके और जो पोटेंशियल सेल्स का है वो बहुत कम है. और खासकर जब आप कंज्यूमर मार्केट में डील कर रहे हैं तो सेम टाइप का प्रोडक्ट है, बहुत डिस्पर्स मार्केट हो सकता है, स्मॉल पॉकेट्स में आपके बायर्स हो सकते हैं, तो वहां पे बहुत ज्यादा खर्च करने की जरूरत नहीं डायरेक्ट एक्सपोर्टिंग करके. लेकिन अगर आपका जो प्रोडक्ट है, जो मार्केट है आपके लिए, वो बहुत कॉन्सेंट्रेटेड है और बहुत लार्ज पोटेंशियल ऑफ बायर्स आर देयर एंड यू आर सेलिंग अ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट, वो इंडस्ट्रियल मार्केट है, तो वहां पे ऑब्वियसली आपको डायरेक्ट मार्केटिंग में जाने की जरूरत पड़ेगी. उसके बाद आता है आपका प्रोडक्ट. अगर आपका प्रोडक्ट नॉन टेक्निकल प्रोडक्ट है और कंज्यूमर गुड्स है, तो वहां पे ज्यादा लोगों को एडुकेट करने की जरूरत नहीं पड़ती. यू कैन सेल इट थ्रू एनी ऑफ द एजेंट, तो इसलिए आप उसमें इनडायरेक्ट एक्सपोर्टिंग कर सकती है. लेकिन अगर आपका प्रोडक्ट बहुत टेक्निकल है और इंडस्ट्रियल गुड है, तो वहां पे जाकर के आपको थोड़ा ध्यान रखने की जरूरत है और आपको इसलिए डायरेक्ट एक्सपोर्टिंग में जाना पड़ेगा. उसके बाद आपके मार्केटिंग स्किल. अगर आपके मार्केटिंग स्किल बहुत अच्छी है, यू कैन गो फॉर डायरेक्ट एक्सपोर्टिंग. अगर आप लैक करते हैं, थोड़ा जरूरत है भी कि और थोड़ा संभल जाए, देख ले, तो उसके बाद आप इनडायरेक्ट एक्सपोर्टिंग में जा सकते हैं. नेक्स्ट इज डिग्री ऑफ कंट्रोल. ऑब्वियसली इनडायरेक्ट एक्सपोर्टिंग आपको उतना ज्यादा कंट्रोल नहीं देता जितना कि डायरेक्ट मार्केटिंग देता है. तो अगर आपको बहुत हायर डिग्री ऑफ कंट्रोल चाहिए अपने ऊपर, यू शुड गो फॉर डायरेक्ट एक्सपोर्टिंग. एंड उसके बाद आता है फाइनेंशियल कंडीशंस ऑफ द कंपनी. फाइनेंशियल कंडीशन, अगर आपकी वीक फाइनेंशियल कंडीशंस है, तो फिर आप इनडायरेक्ट में जाइए,
Otherwise, you can go first. If you have a very strong financial condition, you can always go for direct exporting. So these are the things which will impact choice of the channel. Hope every point is clear. So for any feedback, anything, you can go come back to my mail ID. You can mail your queries and all, and do like my channel and subscribe it. Thank you very much. Thank you.